अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं कच्चे कीमे के कबाब और ये बहुत ही क्विक एंड इजी बन जाते हैं। इसके लिए हमने कुछ चीज़ें ली हैं जो मैं आपको दिखाती हूँ। ये हमने लिया है चिकन का कीमा आधा किलो। इसको हमने अच्छी तरह से ट्रेन कर लिया है। इसमें हम ऐड करेंगे आलू, जो हमने 2 आलू लिए हैं, छील के हमने इसको काट लिया है। इसमें हम ऐड करेंगे 2 से 3 बेसन के चम्मच, टेबल स्पून एंड कुछ मसाले हमने लिए हैं, जिसमें मैं आपको दिखाती हूँ। ये है चिली, रेड चिलीज, ये है धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर, लाल मिर्च, काली मिर्च एंड नमक। ये सब हमने 1-1 टीस्पून लिया है, क्योंकि हमने आधा किलो लिया है कीमा, इस वजह से हमने ये 1-1 टीस्पून लिया है। इसमें हम ऐड करेंगे प्याज, 1 प्याज बड़ी जो हमने काट के इस तरह पीसेस कर लिए हैं। अब हम इनको चॉप करेंगे, प्याज को और आलू को। इसको हमने बहुत बारीक नहीं करना है, इसको हमने थोड़ा थोड़ा ऐसे रखना है। अब हम इसको कीमे में ऐड करते हैं। ये हमने ऐड कर दिए हैं प्याज चॉप करके। अब हम दोबारा से आलू करते हैं। ये हम इसमें आलू डालेंगे और इनको भी हम चॉप कर लेंगे। ये हमने चॉप कर लिए हैं आलू, इसको हम इस कीमे में ऐड कर देंगे। इसमें हम बाकी सब मसाले भी ऐड कर लेंगे। इसमें हम ऐड करेंगे बेसन, हम मिक्स कर लेंगे। हाथों की मदद से अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अब हमने इसको अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं कि कबाब कैसे बनाने। ये हमारा कीमा मिक्स हो गया है। अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं कि हम कबाब कैसे बनाएंगे। ये हमने लिया है एक बैग, इसके साथ आप इजीली बना सकते हैं कबाब। इसको आप पानी लगाएं, इसके ऊपर पानी लगा के, और आप अपने हाथों पर भी पानी लगाएं, और इसके साथ हम ऐसे कबाब बनाएंगे राउंड, और इसको हम यहाँ रखेंगे और इसको ऊपर से ऐसे फोल्ड करके कोई भी फ्लैट आप प्लेट ले लें और इसकी मदद से आप इसको फ्लैट कर लें, ऐसे प्रेस कर लें। और ये देखिए हमारा कबाब तैयार हो गया है। इसको आप हाथ की मदद से ऐसे उठाकर कढ़ाई में डाल सकते हैं।